आज मैं काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो सर्दी खांसी में बहुत फायदेमंद होता है। मिक्सी का जार लेते हैं, उसमें 1 चम्मच अजवाइन, 4 लौंग, 10-12 काली मिर्च, 2 छोटी इलायची, दालचीनी के 2 टुकड़े और इनका एक फाइन पाउडर बना लेते हैं। एक गैस पे एक पैन चढ़ाते हैं, उसमें 200 ml पानी लेते हैं। जब वो उबलने लगे तो उसमें 1 इंच अदरक ग्रेट कर लेते हैं। उसके बाद जो पिसा हुआ मसाला वो डाल देते हैं और 10-12 तुलसी जी की पत्तियां डालते हैं, आधा टीस्पून हल्दी डालते हैं, 2 पिंच नमक डालते हैं और 35 ग्राम गुड़ डाल देते हैं। पानी आधा रह जाए तो इसे छान लीजिए और आधा नींबू निचोड़ के सर्व कर दीजिए।